The question is, dash is a new form of direct retailing in which goods are sold with the help of a slot machine operated by coins और tokens. तो अभी तक हमने क्या डिस्कस किया था कि बेसिकली ये जो वेंडिंग मशीन्स होती हैं ये एक न्यू फॉर्म ऑफ रिटेलिंग है जहाँ पे गुड्स जो है वो एक स्लॉट मशीन के थ्रू बेची जाती है और वो मशीन आपका कॉइन्स या टोकन से ऑपरेट होता है, राइट. कस्टमर्स जनरली जाते हैं उस मशीन के पास, उनको जो भी चीज़ चाहिए उतना अमाउंट का कॉइन या टोकन वो उस मशीन में डालते हैं और उस प्रोडक्ट को वो ले सकते हैं, राइट. तो बेसिकली इट इज़ अ काइंड ऑफ डायरेक्ट रिटेलिंग. ठीक है. तो ऑप्शन नंबर 3 विल बी योर करेक्ट आंसर, दैट इज वेंडिंग मशीन्स. ठीक है. ये बेसिकली एक फॉर्म ऑफ सेल्फ सर्विस सिस्टम है जो 24/7 आपको शॉपिंग की फैसिलिटी देता है. ठीक है. एंड इट इज ऑपरेटेड बाय कॉइन्स एंड टोकन्स. क्लियर? ओके.